क्या आपको पता है कि सूर्य की आवाज भी होती है? नासा के एडवांस साउंड रिकॉर्डर से यह रिकॉर्ड किया गया और पूरी दुनिया को सुनाया गया और यह भी बताया गया कि काफी हद तक सूर्य से आने वाली आवाज हमारी भारतीय वैदिक मंत्र ओम की है। हमारे शास्त्रों में यह भी कहा गया है कि ओम के उच्चारण में बहुत शक्ति है। मात्र ओम के उच्चारण से ही हमारे मन को अद्भुत संतुष्टि मिलती है। ओम में इतनी शक्ति है जिसे सुनने मात्र से हमारे दिल दिमाग को शांति मिलती है। बने रहिए हमारे साथ।